और मेरे दोस्तों, बुढ़े दोस्तों, जवान दोस्तों, जेलस मत होना, मगर मेरी दूसरी बीवी आ गई है। जलो सड़ो मरो, वो दिन आ गया, मंचली आ गई है। मेरी फीलिंग्स बीवी के मुताबिक भी ऐसी ही है जैसे मेरी नई शादी हो गई है और दुल्हन घर आ रही है। वाह, देखो इस दुल्हन को, भारी भरकम मेरे जैसी हट्टी कट्टी। वाली थोड़ी बुढ़ी हो गई है, मगर इसको देखो ज़रा, जवान, परफेक्ट इंजीनियरिंग। इसके कर्व चेक करो, इसकी साख्त चेक करो, दुल्हन की डोली चेक करो। दूल्हा को देखो, बिल्कुल फ़कीर लग रहा है, फ़कीर ड्राइवर किस्म का। दुल्हन को मेके वालों ने बांध कर भेजा है कि रास्ते से भाग ना जाए कि किस ट्रक के घर मुझे भेज रहे हो। और ये देखो, ये दुल्हन कितनी हट्टी कट्टी है, एक बंदे से हिलती भी नहीं है। अनलाइक पहली वाली, ना इसके कोई नखरे हैं, ना कोई डिनर मांगती है, ना कोई गिफ्ट्स मांगती है। और कभी ये डिमांड नहीं करती कि टॉयलेट सीट ऊपर करो, नीचे करो, सुस्त क्यों बैठे हो, काउच पे क्यों बैठे हो, घर का कोई काम क्यों नहीं करते, कोई कंप्लेन नहीं करती। वाह, शहजादी को देखो, मंचली को। हाय मेरी मंचली, मेरी बेगम की सौतन आ चुकी है। अब हमारा प्लान है कि रातों को कभी चुपचाप निकल जाया करेंगे खामोशी से किसी ड्राइव पे। जिंदगी अब मस्त गुजरेगी भाई। जहेज में एक चाबी मिली है एक्स्ट्रा और बड़े बड़े से बिल मिले। इतने बिल देने के बाद शक्ल ऐसी ही हो जाती है। दुल्हन के आने के बाद सौतन ने इसके साथ क्या सलूक किया और मैंने इसके क्या लाड किए, क्या एक्सेसरीज, क्या अपग्रेड्स किए, इसके लिए देखते रहिए। और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपने लाइक या सब्सक्राइब ना किया तो मंचली के अलावा मैं आपके नाइटमेयर्स में भी आऊँगा।